कौवे को अक्सर लोग गंदा और बेकार का पंछी मानते हैं, परंतु इसके विपरीत कौवा एक तेज दिमाग वाला पंछी है। साइंटिस्ट का कहना है कि कौवे के पास यदि पंजों के बजाय अंगुलियों वाले हाथ होते तो वह मनुष्य पर राज करते। इसका प्रमाण इस वीडियो के जरिए आप देख सकते हैं। सबसे पहले एक शख्स ट्रांसपेरेंट ट्यूब में बटेर के एक अंडे को डाल देता है और इस अंडे को ट्यूब से बाहर निकालने के लिए कौवा सबसे पहले एक लगभग समान माप वाले लकड़ी के छोटे टुकड़े को उठाता है और ट्यूब में डालता है। फिर भी उससे अंडा बाहर नहीं निकल पाता। उसके बाद वह अंदर से एक और लकड़ी की टहनी लाकर उस ट्यूब में डालता है और दूसरी तरफ से खींचने पर अंडा बाहर आ जाता है और तुरंत अंडे को अपने चोंच से दबाकर वह निकल जाता है।